ओके तो इस पार्ट में हम लोग फंक्शनलिस्ट लोग कैसे सोशल स्ट्रेटिफिकेशन को देखते हैं या सोशल इनइक्वालिटी को देखते हैं उस पार्ट को देखने जा रहे हैं। तो फंक्शनलिस्ट लोग ओरिएंटेशन उनका क्या है कि जो भी सोशल इनइक्वालिटी है उसका थिंक के वो लोग जस्टिफिकेशन खोजेंगे कि समहाउ इट मीट्स द क्राइटेरिया और समहाउ इट इज रिक्वायर्ड बाय द सोसाइटी एंड समहाउ दिस इनइक्वालिटी एक्चुअली हेल्प्स टू मेंटेन स्टेबिलिटी इन द सोसाइटी। That is a functionalist perspective. Functionalist perspective के लिए social inequality या anything which is present, they look TVO for that. कि what is the purpose of it? How does it meets the purpose of society? ठीक है ना? तो functionalist perspective में पहले Parsons देखते हैं। Parsons के हिसाब से क्या है? कि society में social inequality is required क्योंकि based on that social inequality क्या होगा? एक hierarchy create होगा and those at the higher position they will drive the command, they will have the command and those in the subordinate, they will follow the order. However, this command or this power difference is not for the purpose of self-actualization or self-benefit. Rather, since whole society shares a value consensus, a common goal hai sabka, a common perception hai ki humko kya society mein achieve karna hai, this power difference is utilized to achieve that goal. Hence, this inequality is actually leading to goal achievement kind of purpose. इसको ऐसे सोचो कि society ले लो या organization ले लो अपना manager है manager के नीचे worker है ठीक है तो ऐसा नहीं है कि manager और worker के बीच जो inequality है manager उससे अपने घर का काम करवा रहा है manager उससे क्या काम करवा रहा है जो एक common goal है दोनों का कि उसका organization बहुत बढ़िया काम एक सोसाइटी है मान लो उसमें अपने जैसे पीएम है पीएम और एक नॉर्मल किसी और आदमी के बीच का डिफरेंस है बट पीएम उस पावर को किस चीज में एक्सरसाइज करे देश की भलाई के लिए या देश के डेवलपमेंट के लिए दिस इज व्हाट पार्सन्स मींस व्हेन ही सेज दैट कि देयर इज अ वैल्यू कंसेंसस एंड दिस इनइक्वालिटी एक्चुअली लीड्स टू फुलफिलमेंट ऑफ सोसाइटल गोल्स ठीक है ना तो ये है पार्सन्स का व्यू ऑन सोशल इनइक्वालिटी However, a much more detailed view is developed by Kingsley Davis and Wilbert Moore. ठीक है? And जब भी functionalist perspective बोलेंगे तो Parsons को नहीं बोलना है, because again his theory though is very limited, but again it's important. And at the same time, Kingsley Davis and Moore की theory तो सबसे ज़्यादा important है. एक और चीज़ है कि जैसे कि अपने conflict perspective देखा था ना, तो conflict perspective में for example Marx के हिसाब से क्या है? Final goal क्या है? Communism है. और कम्युनिज्म में क्लास डिफरेंस नहीं होगा इन ए वे मार्क्स इज सजेस्टिंग दैट इनइक्वालिटी इज नॉट रिक्वायर्ड या अनडिजायरेबल क्योंकि मार्क्स जब कैपिटलिज्म को स्टडी करता है तो सब भी बोलता है ना कि इनइक्वालिटी लीड्स टू एलिनेशन इनइक्वालिटी लीड्स टू एक्सप्लॉइटेशन राइट तो इन ए वे मार्क्स इज सजेस्टिंग इज दैट इनइक्वालिटी इज नॉट डिजायरेबल एंड हेंस इट इज ऑल्सो नॉट यूनिवर्सल बिकॉज कम्युनिज्म के टाइम पे नहीं रहेगा inequality. At the same time, primitive society में भी नहीं था, primitive communism में भी नहीं था inequality, right? तो Marx के हिसाब से the inequality या stratification is neither universal nor necessary. Rather it is undesirable because it leads to unintended or negative consequence for the society. Okay. Now coming back to Kingsley Davis and Wilbert Moore, they believe that it is very much required in the society because again they are functionalists. And it serves certain function. So what kind of function does stratification would serve? They say it serves two societal functions. One is role allocation and second is performance. So what is society mein kya hai? Jab tum inequality create karte ho, when you distribute rewards based on certain factors, to usse kya hota hai? Kuch post kya honge jyada lucrative ho jayenge aur kuch post kya honge kam lucrative honge. तो जब लुक्रेटिव पोस्ट होंगे तो इट गिव्स पीपल ड्राइव टू वर्क हार्ड टू डेवलप देमसेल्व्स टू गेन दोस काइंड ऑफ स्किल्स व्हिच इज रिक्वायर्ड टू रीच टू दैट पोजीशन क्योंकि अगर मान लो कि जो बच्चा मेहनत करे उसको भी मैं 5 रुपया दूं और जो बच्चा कम मेहनत करे उसको भी 5 रुपया दूं तो बच्चा मेहनत क्यों करेगा अगर मैं बच्चे को बोलूं कि तुम अगर ज्यादा अच्छे से घास सफाई करोगे मैं तुम्हें 10 रुपया दूंगा then it creates an incentive for somebody to work hard or toil more. है कि नहीं? तो ये है.
तो वो क्या बोलेगा किंग्सले डेविस एंड विलबर्ट मूर कि सोसाइटी में इनइक्वालिटी लीड्स टू डिफरेंशियल प्रेस्टीज और डिफरेंशियल रिवॉर्ड एंड दैट डिफरेंशियल रिवॉर्ड्स हेल्प्स इन टू पर्पसेस वन इज रोल एलोकेशन बिकॉज मोर टैलेंटेड पीपल विल मीट दोज गोल्स मतलब आपको ज्यादा इंपॉर्टेंट पोजिशन पे ज्यादा स्किल्ड लोग चाहिए एंड इट गिव्स एनफ ड्राइव टू गेन दोज स्किल्स एंड हेंस मीट द क्राइटेरिया ऑफ रोल एलोकेशन और सिर्फ एक पोजिशन ही नहीं भरना है दे नीड टू कंटिन्यू टू वर्क हार्ड हेंस यू नीड टू मेंटेन दैट गैप सो दैट दे ऑलवेज हैव इंसेंटिव टू कंटिन्यूअली वर्क हार्ड दैट इज फॉर परफॉर्मेंस एक तो अच्छे टैलेंटेड लोग टैलेंटेड जगह पे जाएं अच्छे जगह पे जाएं जहां ज्यादा स्किल की जरूरत है और दूसरा वो लोग वहां पे पहुंच के मेहनत करते रहे इसके लिए जरूरी है कि सोसाइटल रिवॉर्ड्स पे डिफरेंशियल क्योंकि जब अलग अलग पैकेज होगा तो तुम जैसे फॉर एग्जांपल तुम एक नॉर्मल ईटी हो तो तुम हमेशा मैनेजर बनने के लिए ड्राइव तुम्हारे पास रहेगा यू विल ट्राई टू डेवलप योर स्किल्स क्योंकि तुमको पता है मैनेजर बनने के बाद ज्यादा प्रेस्टीज है ज्यादा पैसा है ठीक है इट क्रिएट्स अ ड्राइव तो इस तरह से इंपॉर्टेंट है बट अगेन वो एक नेक्स्ट सवाल आता है कि कैसे पता चले क्योंकि इन लोगों ने क्या इंपॉर्टेंट जगह पे इंपॉर्टेंट लोग अच्छे लोग पहुंचे रोल का इंपॉर्टेंस कैसे पता चलेगा तो दे गिव टू क्राइटेरिया वन इज दैट कॉल्ड फंक्शनल यूनिकनेस एंड सेकेंड वन इज कॉल्ड फंक्शनल डिपेंडेंस फंक्शनल यूनिकनेस इज कि वैसा काम जिसको बहुत कम लोग कर सके स्पेशलाइज जो वो रोल इंपॉर्टेंट है एंड सेकेंड वन इज फंक्शनल डिपेंडेंस कि उस रोल के ऊपर कितने लोग डिपेंडेंट है फॉर एग्जाम्पल डॉक्टर नर्स का भी काम कर सकता है बट नर्स डॉक्टर का काम नहीं कर सकता है हेंस डॉक्टर का रोल इज मच मोर यूनिक देन नर्स का रोल एंड सेकेंड वन वुड बी फंक्शनल डिपेंडेंस डॉक्टर के ऊपर पूरा का पूरा हॉस्पिटल का एडमिनिस्ट्रेशन डिपेंड करता है नर्स डिपेंड करती है सफाई करने वाला सब कोई डिपेंडेंट है ठीक है एज मच एज नर्स के ऊपर लेकिन डॉक्टर उतना डिपेंडेंट नहीं है ठीक है ये है फंक्शनल डिपेंडेंस एंड फंक्शनल यूनिकनेस So what Kingsley, Davis and Moore have tried to say is that कि society needs to meet two society has two needs. One is that meritorious person allocate proper role and they keep doing good work at that position. Hence social inequality or differential reward is required. ये एक functionalist perspective है क्योंकि इतना से basis भी देता है आपको कि क्यों difference होना चाहिए ठीक है ओके इसी चीज को अगर तुम देखोगे तो थोड़ा सिमिलर व्यूज को हम किसने एक्सप्रेस किया पीटर सॉन्डर्स ने भी एक्सप्रेस किया है और वो क्या बोलता है कि एक्चुअली एक मतलब डिफरेंशियल जो है रिवॉर्ड दैट क्रिएट्स एन इंसेंटिव और मोटिवेशन टू वर्क हार्ड एंड एट द सेम टाइम ही आल्सो रिकॉग्नाइजेस कि अगर ये डिफरेंस नहीं होगा मान लो कि अगर ये तुम डिफरेंस नहीं क्रिएट करते हो रिवॉर्ड का तो क्या करना होगा किसी को तुमको जबरदस्ती ज्यादा काम करवाना पड़ेगा किसी को ज्यादा क्रिटिकल काम करवाना पड़ेगा और ओनली वे यू कैन अचीव दैट इज थ्रू कोअर्शन और यूज ऑफ फोर्स तो पीटर सॉन्डर्स रिकॉग्नाइज करता है कि इट माइट नॉट बी मतलब स्ट्रेटिफिकेशन माइट नॉट बी नेसेसरी बट इन अ वे इन एब्सेंस ऑफ सोशल इनइक्वालिटी और डिफरेंशियल रिवॉर्ड यू रिक्वायर कोअर्शन और यू रिक्वायर फोर्स टू अचीव दिस काइंड ऑफ गोल्स ये बिल्कुल ऐसा ही है कि तुम ऑफिस में देखो अगर दो लोग हैं और दोनों साथ में प्रमोट हो रहे हैं एक ज्यादा काम कर रहा है एक कम काम कर रहा है तो जो ज्यादा काम करता है धीरे धीरे उसको लगने लगता है कि मैं ज्यादा काम क्यों करूं ठीक है तो या तो तुमको क्या करना पड़ेगा बॉस को दोनों को गाली देते रहना पड़ेगा या दोनों को डराते रहना पड़ेगा कि हम तुम्हारा प्रमोशन रोक देंगे तो इन वे कोअर्शन के थ्रू लेकिन अगर तुम रिवॉर्ड सिस्टम को इनबिल्ट कर दो उसमें तो वन विल बी मोटिव जो ज्यादा काम कर रहा है ही नोज ही विल बी प्रमोटेड बिफोर द अदर पर्सन हेंस देयर इज नो रिक्वायरमेंट ऑफ कोअर्शन और यूज ऑफ फोर्स ठीक है तो इस बात को पीटर सॉन्डर्स ने भी इस तरह से रिकॉग्नाइज किया है हाउएवर हिज थ्योरी इज राइटली क्रिटिसाइज बाय मेल्विन एंड ट्यूमिन ठीक है मेल्विन जहां की ये थ्योरीज काफी तुमको एक तरह से सही लगेगी वहीं मेल्विन एंड ट्यूमिन का भी आर्गुमेंट जब तुम देखोगे दैट एक्चुअली गोज लिटिल बिट डीपर इनटू द कॉन्सेप्ट ऑफ सोशल इनइक्वालिटी एंड द प्रॉब्लम्स क्रिएटेड बाय इट तो मेल्विन एंड ट्यूमिन के कुछ कुछ आर्गुमेंट्स हैं जो जस्ट मैं बता रहा हूँ पहली बात है मेल्विन एंड ट्यूमिन बोलता है देयर इज नो ऑब्जेक्टिव वे ऑफ नोइंग कि विच रोल इज इंपॉर्टेंट
इन्होंने फंक्शनल यूनिकनेस और ये दिया है, बट मेलविन एंड ट्यूमिन के हिसाब से कोई ऑब्जेक्टिव वे है ही नहीं कि तुम सोसाइटी में ढेर सारे रोल है। फॉर एग्जांपल डॉक्टर का रोल है, फार्मर का रोल है, एक फायर एक्सटिंग्विशर का रोल है, एक टीचर का रोल है, एक इंजीनियर का रोल है, एक स्वीपर का रोल है। तुम्हारे पास मेलविन एंड ट्यूमिन कहेगा कोई भी ऐसा तरीका नहीं है कि तुम ऑब्जेक्टिवली एक तरह से अरेंज कर सको कि एक हायरार्की में अरेंज कर सको कि कौन सा रोल ज्यादा इंपॉर्टेंट है दूसरे रोल से। अगर करंट सोसाइटी के हिसाब से देखें तो इंजीनियर का रोल इज मच मोर इम्पोर्टेंट देन फार्मर, क्योंकि रिवॉर्ड उस तरह से डिस्ट्रीब्यूटेड है, इवन सोशल स्टेटस उस हिसाब से डिस्ट्रीब्यूटेड है। बट डू यू रियली थिंक कि बिना फार्मर के इंजीनियर का काम हो सकता है, राइट? तो कोई ऑब्जेक्टिव वे नहीं है मेलविन एंड ट्यूमिन का फर्स्ट क्रिटिसिज्म है कि कोई ऑब्जेक्टिव वे नहीं है, देयर इज नो ऑब्जेक्टिव वे ऑफ आइडेंटिफाइंग कि व्हिच रोल इज मच मोर इंपॉर्टेंट, क्योंकि इनका पहला ही बेसिस था, बिकॉज देयर होल थ्योरी इज बेस्ड ऑन कि रोल ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कुछ रोल्स ज्यादा इंपॉर्टेंट है देन अदर रोल्स, ठीक है? तो पहला ये हो गया क्रिटिसिज्म। दूसरा क्रिटिसिज्म हो गया कि रिवॉर्ड सिस्टम केवल जो है रोल के इंपॉर्टेंस पे डिपेंड नहीं करता है, रिवॉर्ड सिस्टम ऑल्सो डिपेंड्स अपॉन द पावर यू हैव। फॉर एग्जाम्पल कोई लोग अगर यूनियनाइज हैं तो ज्यादा बेटर बार्गेन कर पाते हैं अपने लिए रेम्यूनरेशन का, कोई अगर ऑर्गेनाइजेशन जैसे कि नहीं है ऑर्गेनाइज तो वो रेम्यूनरेशन को नहीं कर पाता है। डिपेंड्स अपॉन योर पावर, डिपेंड्स अपॉन योर ऑर्गेनाइजेशन स्किल्स एज वेल। फॉर एग्जाम्पल अनऑर्गेनाइज सेक्टर का देख लो और ऑर्गेनाइज सेक्टर का डिफरेंस देख लो, वर्कर दोनों में है बट देयर रिवॉर्ड्स आर डिफरेंट, दे माइट बी डूइंग द सेम थिंग बट अगेन देयर रिवॉर्ड वुड बी डिफरेंट सिंपली ऑन द बेसिस ऑफ कि वेदर दे आर मच मोर ऑर्गेनाइज, वेदर दे हैव सम लीगल बैकिंग और नॉट, ठीक है ना? तो ये भी है कि रिवॉर्ड ऐसा नहीं है कि केवल रोल के इंपॉर्टेंस के हिसाब से ही है, सेम रोल कैन हैव डिफरेंशियल रिवॉर्ड। फॉर एग्जाम्पल अगर देखोगे जैसे जाट लोग या वेस्टर्न यूपी और पंजाब हरियाणा में दे बिकॉज ऑफ देयर पॉलिटिकल क्लाउड दे ऑलवेज ड्राइव एमएसपी हाई, ठीक है? एंड देन हेंस दे विल हैव, दे विल बी बेटर ऑफ, ठीक है? इट्स सिंपली बिकॉज ऑफ देयर पॉलिटिकल पावर, ठीक है? ये हो गया दूसरा कॉन्सेप्ट। थर्ड कॉन्सेप्ट ही सेज इज दैट कि स्ट्रेटिफिकेशन इज नॉट ओनली अ मोटिवेशन, रादर इट क्रिएट्स बैरियर आल्सो। अब तुम गरीब हो और जो स्किल चाहिए तुमको मीट करने के लिए दे आर एक्सपेंसिव, फॉर एग्जांपल, ठीक है? तो तुम वो स्किल ना गेन कर पाओगे, तुम सेल्फ डेवलपमेंट पे ना खर्चा कर पाओगे, ना तुम किस कभी उसी पोजीशन पे पहुंच पाओगे। तो जो अमीर है दे कंटिन्यू, देयर जनरेशन कंटिन्यूज टू बी अमीर एंड दोज हु आर पुअर दे कंटिन्यूज टू बी पुअर इन दैट सेंस। जनरली देखोगे फॉर एग्जाम्पल लॉ में और डॉक्टरी में बहुत ज्यादा ये है, जो डॉक्टर होता है मोस्टली उसका बच्चा डॉक्टर होता है, लॉयर लॉयर जो है लॉ से जो रिलेटेड है उसका बच्चा मोस्टली लॉ में जाता है और एक्सेल कर पाता है, वहीं कोई आउटसाइडर जाता है तो ही स्ट्रगल्स। फिल्म इंडस्ट्री में देख लो, ठीक है ना? तो कहीं ना कहीं स्ट्रेटिफिकेशन क्रिएट्स अ बैरियर एंड इट्स नॉट ओनली अ मोटिवेशन, रादर इट ऑल्सो क्रिएट्स अ बैरियर टू अचीव और गो इन टू दैट क्लब, ठीक है? फोर्थ हो गया कहता है कि फ्यू इयर्स ऑफ सैक्रिफाइस, अगर मान लो तुमने हमने किसी एक पोजीशन को भरने के लिए जो इंपॉर्टेंट पोजीशन है को भरने के लिए 3 साल का मेहनत किया या तीन साल 4 साल से ज्यादा नहीं लगता है इसके, डॉक्टर बनने में फॉर एग्जांपल जितना देर लगता हो, ठीक है मान लेते हैं 8 साल, बट 8 साल का रिवॉर्ड लाइफ लॉन्ग मिल रहा है। अगेन दोज 8 years आर इज नॉट दैट कि यू आर नॉट एंजॉयिंग योरसेल्फ। फॉर एग्जांपल अगर आप अपना स्किल डेवलप करते हो तो यू अगेन इंजॉय दैट थिंग, लिटरेरी स्किल्स है इंजॉय करते हो, प्लेजर इंगेज करते हो, यूनिवर्सिटी में पढ़ना अपने आप में एक अलग काइंड ऑफ एक्सपीरियंस है विच इज वेरी डिफरेंट फ्रॉम वर्किंग फॉर मतलब वर्किंग फॉर फूड, ठीक है ना? तो यूनिवर्सिटी लाइफ इज मच मोर रिलैक्सिंग, मच मोर इंकरेजिंग और सेल्फ डेवलपमेंट में हेल्प करता है। तो उसका भी क्रिटिसिज्म है, पहला तो थोड़े साल का मेहनत से तुम जिंदगी भर फायदा कमा रहे हो विच इज वेरी डिस्प्रोपोर्शनेट। किसी ने 2 साल ज्यादा पढ़ाई कर ली, ठीक है, तो लाइफ लॉन्ग 40,000 से 50,000 का सैलरी डिफरेंस हो जाना इज नो वेयर जस्टिफाइड इन ए वे ही सेइंग। एंड सेकेंड थिंग ही सेइंग कि जो तुम कह रहे हो 2 साल तुमने सैक्रिफाइस किया, एक्चुअली दैट इज सेल्फ फुलफिलिंग। फॉर एग्जाम्पल अगर तुमने मेहनत किया, तुमने लिटरेचर पढ़ाया, तुमने पीएचडी किया है,
यू विल एंजॉय दैट काइंड ऑफ प्लेजर. फॉर एग्जांपल तुम्हारा जोक का अंडरस्टैंडिंग अलग हो जाएगा, तुम्हारा लिटरेचर को एंजॉय करने का तरीका, नेचर को एंजॉय करने का तरीका अलग हो जाएगा, एंड यू विल बी एबल टू डेराइव मोर प्लेजर आउट ऑफ इट. सेल्फ डेवलपमेंट का प्लेजर है, ठीक है ना. तो ये सारा क्रिटिसिज्म मेल्विन एंड ट्यूमिन का, ठीक है. और गेरहार्ड लेंस्की ने कहीं ना कहीं इस दोनों को रिकॉन्साइल करते हुए बोला है कि अगर आप देखो तो ये मोटिवेटर में फॉर एग्जाम्पल ये लोग क्या हाईलाइट करते हैं कि इट्स अ मोटिवेटर, सोशल इनइक्वालिटी इज मोटिवेटर. गेरहार्ड लेंस्की कहता है कि मेल्विन एंड ट्यूमिन भी सही है, कहीं कहीं डिमोटिवेटर भी है. दूसरा ये लोग क्या बोलते हैं, इट लीड्स टू, फॉर एग्जाम्पल पार्सन क्या बोलता है, इट विल लीड टू सोशल यूनिटी. और कहीं ना कहीं मेल्विन एंड ट्यूमिन बोलता है इस इनइक्वालिटी के कारण क्या होता है, कॉन्फ्लिक्ट होता है. जैसे कि तुम देख रहे हो ना रूरल अनरेस्ट होने का कारण, या फैक्ट्री में झगड़ा होने का कारण, फैक्ट्री में जो ताला लगा देते हैं उसका कारण. तो मेल्विन एंड ट्यूमिन बोलता है इट लीड्स टू डिसहार्मोनी इन सोसाइटी, ये बोलते हैं इट लीड्स टू हार्मोनी इन सोसाइटी. तो गेरहार्ड लेंस्की एक्सेप्ट्स बोथ व्यूज और बोलता है कि इट हैज अ डुअल रोल, इट मोटिवेट्स टैलेंट, एट द सेम टाइम इट डिस्करेजेस टैलेंट. दूसरा बोलता है इट्स रोल इज इंटीग्रेटिव और इट्स रोल इज डिवाइसिव. ये था फंक्शनल पर्सपेक्टिव.